अरे जब तक सो रही है इसकी गद्दे की जल्दी से हवा निकाल देता हूँ। ओए ओए तूने मेरे गद्दे की क्यों हवा निकाल दी? नहीं नहीं मैंने नहीं निकाली, मैं तो सो रहा हूँ, आराम से सो रहा हूँ। अरे यार क्या करूँ यार, इसने तो मेरे गद्दे की हवा ही निकाल दी। अरे तो क्या करूँ, तू आईपीएल देखने नहीं जाती इसलिए मैंने तेरे गद्दे की हवा निकाल दी। ओए इसके गद्दे की तो सारी हवा निकल गई, अब मैं इसको उठाता हूँ। ओए सुनना सुनना, चल आईपीएल देखने चलते। नहीं नहीं मुझे नहीं जाना आईपीएल देखने, तूने मेरे गद्दे की हवा निकाली, अब मैं इसको बंद करके अपने घर ले जाऊंगी। अच्छा अपने घर ले जाएगी, आईपीएल देखने नहीं जाएगी? नहीं नहीं मुझे नहीं जाना तेरे साथ में आईपीएल देखने। अरे चलना यार, बहुत ही मस्त आईपीएल हो रहा है। नहीं नहीं मैं तो इसको घर ले जाऊंगी और वहीं पर बिछाकर सोऊंगी इसको गद्दे को। अच्छा वहीं घर पर बिछाकर सोएगी? हाँ अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, इन लोगों को बोल कि जल्दी से वीडियो को लाइक करें।